हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पिजन खिलाड़ी में। कासिम भाई कुछ बतलाएंगे बर्ड्स के बारे में। बतलाइए कासिम भाई, क्या बतलाएंगे? हम बताना चाह रहे हैं इस 2025 के प्राइस लव बर्ड के क्या चल रहे हैं। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कौन कौन से कलर के क्या प्राइस चल रहे हैं। वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए फैसल भाई, तुम भी कुछ बताइए। हेलो भाई, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। जैसा हमने अभी तक एरिया में घूम के मतलब अपने जगहों पर जा जाकर जो बर्ड्स के प्राइस हमने लो बर्ड के अब तक नोटिस किए, इंशाल्लाह इस वीडियो में हम सारे बर्ड्सों के प्राइस बताएंगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, कमेंट्स करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को पूरा देखें, जब भी आपको पता चलेगा प्राइस कितने चल रहे हैं कितने नहीं चल रहे। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगले व्लॉग में।